ये देखो भाई डर गया। और एक बार देखो, और एक बार, पता नहीं क्या हुआ, डर इधर गया। देखो ये है हमारा सेटअप। ये जो देख रहे हो इधर सोनी ECM LV1 माइक। इधर एक कॉर्नरिंग गाइस, जस्ट सी द कॉर्नरिंग, चेक करो चेक करो। आज का वीडियो पूरा तगड़ा वाला है, देखो बिल्ली कैसा लगा जल्दी बोलो। तगड़ा वीडियो है आज का, पूरा तगड़ा। और एक देखोगे एक तगड़ा वाला, देखो देखो भाई, क्वालिटी चेक करो, जस्ट देखने में मजा आ रहा है ना। इधर ये अंकल को देखो, ये भी डर गया भाई, क्या ही बोलो, हर एक बंदा डर रहा है। इधर ये आंटी को देखो भाई, तगड़ा वाला रिएक्शन, तगड़ा वाला, पूरा तगड़ा वाला, ठोक जाता बच गया भाई। इधर देखा बच गया, कैसे भी हो मतलब पूरा बच गया, और क्या बोलूं। हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल, वेलकम बैक टू माय अदर वीडियो अगेन। मेरा नाम है अनुभव, आप लोग देख रहे हो मोटो व्लॉगर ADR। तो गाइस आज कोई व्लॉग कंटेंट नहीं, आज मैं एक तगड़ा वाला कंटेंट लेकर आया हूँ। मतलब सीधे सीधे मुद्दे बातें। मेरा जो वीडियो पहले से देखते उन लोगों को पता है, मैंने एक बार सोनी ECM LV1 माइक खरीदा था, 2000 के आसपास था, ठीक है। तो माइक में मैं तगड़ा वाला हमारा जो स्टॉक एग्जॉस्ट है उसका रॉ साउंड निकला था हाईवे पे 130 पे भी, मतलब फुल्ली साउंड आ रहा था, लग नहीं रहा था रॉ साउंड है, ठीक है। तो वही करेंगे आज का ब्लॉग में, छोटा सा एक ब्लॉग बनाएंगे। मैंने डायरेक्ट सेटअप कर लिया, आप लोगों को दिखा दूंगा, क्योंकि वीडियो ज़्यादा लेट ना हो इसलिए मैंने घर से सेटअप करके लाया उस माइक को ऐसे तगड़ा वाला सेटअप किया, ठीक है ना। हम बाइक का फुल थ्रॉटल देके भगाएंगे, लिमिटर लगाएंगे, पूरा रॉ साउंड आएगा, मैं कुछ नहीं बोलूँगा, आप लोग जस्ट सुनोगे, मतलब इंटरेस्टिंग लगेगा भाई। वीडियो को देखो तो पता चलेगा। मैं पहले सेटअप दिखा देता हूँ कैसे सेट किया, फिर डायरेक्ट बाइक का कॉकपिट से दिखाएंगे, ठीक है। स्टॉक एग्जॉस्ट है मेरा, इस स्टॉक एग्जॉस्ट पे रॉ साउंड निकालेंगे, ठीक है। तो चलो सेटअप दिखाते हैं। इधर देखो ये है हमारा सेटअप, ये जो देख रहे हो इधर सोनी ECM LV1 माइक ऐसे लगा दिया है। यहाँ से स्टॉक एग्जॉस्ट का रॉ साउंड निकालेंगे, आप लोगों को लगेगा कि आफ्टर मार्केट को एग्जॉस्ट है, ऐसा साउंड निकालेंगे तगड़ा वाला। इधर ये जो सोनी का माइक है, ठीक है, ये इधर से लगा दिया है। इससे क्या होगा, इससे गिरेगा नहीं, ठीक है। हमने इधर फिट कर दिया और यहाँ से ऑयल लेके हम दूसरा एक फ़ोन में एक ही टाइम पे मतलब वॉइस रिकॉर्डिंग करेंगे और इस साउंड को हम एडिट करके देंगे, ठीक है ना। तो देख लो, ये देखो सोनी ECM LV1 जो माइक है, ये 2000 के आसपास आएगा। आप लोग जस्ट वीडियो को देखो तो पता चलेगा ये माइक मतलब कैसा है, तो देख लेना, ठीक है। ये 2000 में बेस्ट माइक है या नहीं, आप लोग जब वीडियो करोगे तब पता चलेगा। तो चलो डायरेक्ट वीडियो पे आते हैं, वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे, तो चलो देखते हैं। तो फाइनली गाइस हम आ गए बाइक के कॉकपिट पे। जस्ट वीडियो की एंजॉय करो, हमने उस मोबाइल पे लगा दिया माइक, ठीक है। अब चलो तगड़ा वाला माइक का रॉ साउंड सुनाएंगे, ठीक है। हम वीडियो में कुछ नहीं बोलेंगे, वीडियो को थोड़ा लंबा करेंगे, रॉ साउंड सुनाएंगे। और साउंड के पास पास वीडियो में और भी बहुत सारा कंटेंट है जो आप लोग देखोगे तो पता चलेगा इंटरेस्टिंग होगा, मतलब पूरा तगड़ा वाला साउंड आएगा, ठीक है। तो वीडियो देखने में भी इंटरेस्टिंग रहेगा, तो पूरा वीडियो को एंजॉय करो, मैं कुछ नहीं बोलूँगा।
तो गाइस रॉ साउंड कैसा लगा? आशा करता हूँ कि बहुत अच्छा लगा। तो फिर से देखोगे, ठीक है ना? आप तो वीडियो में ट्विस्ट आएगा, बहुत मजा है। तो चलो, इस रोड पे थोड़ा सा रोड अच्छा है, तगड़ा वाला भागा करते व्हीली भी मारेंगे, रिएक्शन वगैरह होगा तो फ्लैश देंगे, दिखा देंगे, सब कुछ करेंगे। जस्ट वीडियो क्वालिटी देखो, रॉ साउंड का एंजॉय करो। ठीक है, तो चलो हम यहाँ पे सेटअप वगैरह कर लेते हैं, मतलब मोबाइल अच्छे से पुटिंग कर लेते हैं। हमने चेक कर लिया, साउंड अच्छा आ रहा है, तो चलो लेट्स गो।
तो भाई लोग फाइनल आईफोन के साथ सोनी माइक पे रॉ साउंड कैसा लगा जल्दी कमेंट करके बताओ। ठीक है, आशा करता हूँ वीडियो को बहुत एंजॉय किया। तो मिलते किसी नेक्स्ट वीडियो के लिए, तब तक के लिए बाय बाय। टिल देन हैप्पी रहना, खुश रहना। वीडियो का कंटेंट बहुत अच्छा लगा होगा तो कमेंट करके बताना, और कुछ नहीं बोलूंगा मैं। तो चलो बाय बाय, टाटा।